फैक्ट नंबर 1, जमीन पर पाए जाने वाले सभी जीवों में कछुआ सबसे अधिक जिंदा रहने वाला जीव है। इनका औसत जीवन काल 90 से 150 साल होता है। कछुओं की कुछ प्रजाति 2.5 साल तक जीते हैं। फैक्ट नंबर 2, इनलैंड टाइपैन नाम का ये सांप दुनिया का सबसे खतरनाक और जहरीली सांप है, जिसके काटने से 45 मिनट के अंदर इंसान की मौत हो जाती है और इस अकेले सांप के जहर से करीब 100 लोगों की मौत हो सकती है। फैक्ट नंबर 3, धरती पर पाए गए सभी हिरणों में आयरिश एल्क नाम के हिरण सबसे बड़े हुआ करते थे, जिनकी ऊंचाई 6 से 11 फीट तथा 700 किलो तक इनका वजन होता था। ये प्रजाति 7700 साल पहले पाई जाती थी।